आपकी अनुमति से आरंभ किया जाए। सबसे पहले आप सबको गुरुपुरब की बहुत बहुत बधाई, और आपके माध्यम से सारे देशवासियों को भी हम गुरुपुरब की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से बहुत बधाई देना चाहते हैं। There is a organization called the Broadcast Audience Research Council of India. Our friends from the world of television who are here would be familiar with the Broadcast Audience Research Council of India. It's an industry-led body. And before that, there used to be an organization called TAM. Now, both the Broadcast Audience Research Council generates something called television rating points, TRPs, you know, which run the lives of television channels. They also track advertising spends, that who is spending how much on advertising. A lot of jobs in the television industry depend upon TRP ratings and advertising spends, but that is not the subject of today's briefing. Now, BARC generates data every week. And for the week ending November 16th, 2018, BARC has put out something which is very interesting. It says that the biggest advertiser in India is the Bharatiya Janata Party. The Bharatiya Janata Party is the biggest advertiser in India, beating even Vimal Pan Masala. Bharatiya Janata Party ne electronic media pe prachar prasar ke sandarbh mein विमल पान मसाले को भी पीछे छोड़ दिया। इट्स नॉट दैट दिस इज एन एबरेशन। फॉर द वीक एंडिंग 9th of November, भारतीय जनता पार्टी वॉज एट नंबर 2। सो फॉर क्वाइट अ वाइल द बीजेपी has been a very, very large spender in the media space. Now, if you look at the week from November 10th to 16th, the BJP advertisements have been aired 22,099 times on television. Netflix is 12,951, Trivago is 12,795, Santoor Sandal is 11,222, Dettol Liquid Soap is 9,487, Wipe is 9,082, Colgate Dental Cream is 8,938, Dettol Toilet Soaps is 8,633, Amazon Prime Video is 8,031. Roop Mantra Ayur Face Cream is 7,962. Out of all of them, Paan Masale se aage, Face Cream se aage, Netflix se aage, Abbal Darje per Bharatiya Janata Party. Now, we don't have any problem with
the electronic media or the print media accepting advertisements. We absolutely have no problems with that. After all, media, like any other business, is a business. And business has its bottom lines, it has its shareholders, it has salaries to pay. And as someone who's looked at the back end of the media, I can understand. We can understand that imperative. But what we are concerned about in this briefing is the Bharatiya Janata Party, which claimed to be a party with a difference. They kept claiming that we are a party with a difference. And what these advertising spends reflect is a clear nexus between big capitalists, or rather between big business and big politics. This is crony capitalism personified. This is the quintessential suit boot ki sarkar. And what has really brought about this situation, or has accentuated this situation, and we've raised that issue from this podium earlier also, is the whole question of totally opaque electoral bonds. The opacity in the electoral bond process has really led to a situation whereby there is unregulated transfer of funds from big business to big politics. So rather than usher in transparency, this whole electoral bonds has actually made the system further opaque. Now the Indian National Congress would like to demand from the Election Commission of India that the Election Commission of India must summon this BARC data. They need to find out what does big advertiser, India's number one advertiser, Bharatiya Janata Party, mean in monetary terms. How much money has is the Bharatiya Janata Party spending on advertising in this election? And we want the Election Commission, we demand from the Election Commission that they must take serious cognizance of its impact on the probity, on the transparency, and on the integrity of the electoral process. This is gross use and abuse of the muscle of money. And we want the Election Commission, since we are, the polling in one state is over, but the other states are still to go for polls, we demand that the Election Commission should take immediate suo moto cognizance of this BARC data, translate it into monetary spends, and see what the impact of this is on the electoral process. This is important for safeguarding the robustness and the integrity of the electoral process. Aaj ki briefing aapko pasand nahi aayi hogi, iski hindi chhod dun main. मैं संक्षेप में जो अंग्रेजी में कहा है उसका हिंदी में तर्जुमा कर देता हूं. एक
चलचित्र जगत का संगठन है, उसका नाम है ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल। जब हम इस विभाग को देखते थे, उससे कई वर्ष पहले TRAI ने ये सिफारिश की थी कि ये जो TRP है, जिसके ऊपर चलचित्र जगत का जीवन चलता है, उसको निकालने के लिए एक निजी संस्था की जगह एक इंडस्ट्री की बॉडी होनी चाहिए, और इसीलिए इस BARC का गठन हुआ था। अब BARC हर हफ्ते TRP निकालता है कि किस कार्यक्रम को कितने लोगों ने देखा, कहाँ तक वो पहुंचा, कितना उसका प्रभाव पड़ा, और वो अलग विषय है। पर BARC उसके साथ साथ ये डेटा भी सार्वजनिक करता है कि किसने इश्तिहारों के ऊपर कितना खर्चा किया, और BARC ने जो डेटा सार्वजनिक किया है, जो नवंबर 9 से नवंबर 16 तक का हफ्ता है 2018 का, उसके अनुसार भारत में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के इश्तिहारों पर सबसे ज्यादा खर्चा अगर मुल्क में कोई कर रहा है तो उस संस्था का नाम है भारतीय जनता पार्टी। और ये ऐसा नहीं है कि ये कोई एबरेशन है। जो हफ्ता 9 नवंबर को समाप्त हुआ था, उसमें भारतीय जनता पार्टी दूसरे नंबर पे थी, विमल पान मसाला को भी उन्होंने पछाड़ दिया है। तो हमको इस बात से कोई आपत्ति नहीं है कि कोई संगठन अगर किसी को इश्तिहार दिए जा रहे हो, चाहे प्रिंट मीडिया से जुड़ा हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से जुड़ा हो, या सोशल मीडिया से जुड़ा हो, कि वो इश्तिहार ना ले, हमको उस चीज से कोई आपत्ति नहीं है। हम समझते हैं कि मीडिया भी बाकी व्यवसायों की तरह एक व्यवसाय है, और अंग्रेजी में जिसे कहते हैं उसके भी बॉटम लाइंस हैं, शेयर होल्डर्स हैं, तनख्वाहें देनी होती हैं, और वगैरह वगैरह वगैरह। पर इस ब्रीफिंग का उद्देश्य ये है कि भारतीय जनता पार्टी जो ये कहती थी कि हम पार्टी विद अ डिफरेंस हैं, फर्क वाली पार्टी हैं, जब वो सत्ता में आए तो उनका रूप किस तरह से परिवर्तित हुआ। और देखिए अभी ब्रीफिंग चल रही है, केबल गिरने शुरू हो गए हैं, फोन आ गया होगा पीछे से, तो कोई कोई ऐसी बात नहीं है। तो पर देखिए मुख्य बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी जो अपने आप को एक पार्टी विद अ डिफरेंस कहती है, सत्ता में आने के बाद उनका चाल चलन और चरित्र किस तरह से बदला है, और ये सीधा सीधा इस बात को प्रदर्शित करता है कि बिग बिजनेस और बिग नेक्स पॉलिटिक्स में जो नेक्सस है, जिसे कांग्रेस अध्यक्ष श्री राहुल गांधी सूट बूट की सरकार कहते हैं, ये उस सूट बूट की सरकार का उत्कृष्ट सम्मिश्रण है। और इसीलिए हम चुनाव आयोग से ये मांग करना चाहते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से हम मांग करते हैं
कि ये जो बार का डेटा है, माननीय इलेक्शन कमीशन जी, आप इसे मंगवाइए, इसे अपने संज्ञान में लीजिए। ये सबसे बड़ा इश्तिहारी भारत में होने का जो गर्व भारतीय जनता पार्टी ने प्राप्त किया है, उसका पैसे में क्या मतलब है? और उसका चुनाव के ऊपर, चुनाव की प्रक्रिया के ऊपर, चुनाव की पारदर्शिता के ऊपर उसका क्या असर पड़ रहा है? क्योंकि हमको मीडिया से आपत्ति नहीं है, पर इसका जो असर भारत के लोकतंत्र और भारत की चुनाव प्रक्रिया पे पड़ रहा है, उस पे हमको चिंता है। और फिर दोबारा मैं एक बात दोहराना चाहता हूं कि हमारी ये मांग है चुनाव आयोग से कि इस बार के डेटा को मंगवा के संज्ञान में लीजिए और ये देखिए कि ये जो प्रचार प्रसार पर पैसे खर्चे जा रहे हैं, इसका चुनाव की नैतिकता पे, चुनाव की पारदर्शिता पे, चुनाव की प्रक्रिया पे क्या असर पड़ रहा है। ये हमारी चुनाव आयोग से खुली मांग है। द फ्लोर इज ऑल योर्स। वेल, दैट्स बीन आवर एप्रिहेंशन ऑलवेज। That's been our apprehension always, and we've articulated it earlier. I have, my other colleagues have, that the electoral bonds are a heavily skewed in favor of the ruling dispensation, primarily because the ruling dispensation will have access to the source of the bond and the final destination of the bond. And so that acts as a disincentive for any corporate to try and fund an opposition party, especially in this climate where the Central Bureau of Investigation, the Enforcement Directorate, the Income Tax are being or have been let loose on political rivals, on media houses, on anyone who is seen to be perceived to be against the ruling dispensation. And the interesting thing is at times the CBI is unleashed on the CBI itself. But that's a different story altogether. So therefore, electoral bonds have actually made the process of electoral funding far, far more opaque. And it is an incentive for crony capitalism. It is an opaque route which has been put into place, and the Election Commission also had expressed unhappiness about the electoral bonds. And given this data and given what has been put out by the Economic Times today, we would want the Election Commission to take it into cognizance and investigate it, and especially its impact on the ongoing elections. हाँ, हमारा ये मानना है, मैं इसको हिंदी में अनुवाद कर देता हूँ कि पुनिया जी का मेरे को आदेश हुआ है, वो भी लिखित में, तो कि हमारा ये मानना है कि ये इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो सरकार लेके आई है, इससे जो राजनीतिक फंडिंग है या इलेक्टोरल फंडिंग है, उसकी प्रक्रिया पारदर्शित नहीं हुई है, पर और धूमिल हुई है और ओपेक हुई है, और क्रोनी कैपिटलिज्म को ये जो सूट बूट की सरकार है, ये सूट और बूट का राजनीति से जो उत्कृष्ट सम्मिश्रण है, उसको एक ईज ऑफ बिजनेस देने के लिए ये इलेक्टोरल बॉन्ड्स लाए गए हैं, और इसीलिए चुनाव आयोग को इसको अपने संज्ञान में लेना चाहिए और इसकी तय तक जाके
कि इस सब का चुनावी प्रक्रिया पर, चुनावी पारदर्शिता पर क्या असर पड़ रहा है, इसको अपने संज्ञान में लेना चाहिए। देखो, ये सवाल आपके मार्केटिंग वालों को पूछना चाहिए, तो यह एडिटोरियल से सवाल अच्छा नहीं लगता, तो इसको यहीं छोड़ देते हैं। पर इसका एक साफ साफ मतलब है कि जब कांग्रेस पार्टी 10 साल सरकार में रही, और चाहे 2009 का चुनाव हो और चाहे 2014 का चुनाव, 2009 के चुनाव में भी हमने ऑस्टेरिटी अख्तियार की और 2014 के चुनाव में भी हमने ऑस्टेरिटी अख्तियार की। हम मनी पावर और मसल पावर का इस्तेमाल करके या दुरुपयोग करके चुनाव जीतने में विश्वास नहीं रखते। तो अगर हम 11वें नंबर पे हैं या 111वें नंबर पे हैं, इसका मतलब ये है कि कांग्रेस पार्टी ये मानती है कि मूल्यों के ऊपर, विचारधारा के ऊपर, जनता की समस्याओं के ऊपर, जो राजनीतिक पृष्ठभूमि है उसके ऊपर चुनाव लड़े जाने चाहिए, ना कि सत्ता का दुरुपयोग करके। हाँ बिल्कुल, ये कोई बीजेपी की ब्रीफिंग थोड़ी है। देखिए, राम मंदिर का विवाद आज से नहीं चल रहा, ये 1986 से भारतीय जनता पार्टी ने इसके ऊपर जो राजनीतिक मोबिलाइजेशन है वो शुरू की थी। हमारा सदा से ये मानना रहा है कि मामला उच्चतम न्यायालय के संज्ञान में है, और जो भी फैसला उच्चतम न्यायालय करता है उसको सबको मानना चाहिए। अब उसके अलावा अगर कोई बयान देता है, नहीं देता है, प्रतिक्रिया देता है, चुनाव का माहौल है, तो उसके ऊपर कोई टिप्पणी आवश्यक नहीं बनती। जहां तक कांग्रेस पार्टी का राम मंदिर के मुद्दे के ऊपर स्टैंड का सवाल है, हमारा स्टैंड आज से नहीं, पिछले दो दशकों से यही रहा है कि जो भी अदालत फैसला करेगी, उच्चतम न्यायालय फैसला करेगा, वो हमको मान्य होगा। देखिए, आप बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपने बड़े साल से कांग्रेस भी कवर की है, बीजेपी भी कवर की है। मैं आप सबसे पहले भी आग्रह कर चुका हूं कि आप एक तरफ 1986 से लेकर जितने चुनाव हुए हैं भारत में, लोकसभा के और विधानसभा के, एक तरफ उनकी लिस्ट बना लीजिए, और दूसरी तरफ जो भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व है उनके जो राम मंदिर पे बयान है उनकी लिस्ट बना लीजिए, और आप देखेंगे कि दोनों तारीखें मेल खाएंगी। तो भारतीय जनता पार्टी को ना भगवान राम से कोई लेना देना है, ना राम मंदिर से कोई लेना देना है। इनके लिए कोई आस्था का प्रश्न नहीं है, इनके लिए महज वो वोट बटोरने की मशीन है। और इसीलिए हम निरंतर और लगातार कहते रहे हैं, देखिए, जिस पार्टी में अपने ऊपर भरोसा हो, चार वर्ष आप इस देश में 4.5 वर्ष से शासन कर रहे हैं, तो आप लोगों के पास अपने काम को लेके जाएंगे कि मंदिर कहां बनेगा, जो मुद्दा पिछले 30 साल से चल रहा है उसको लेके जाएंगे। 15 साल छत्तीसगढ़ में आपकी सरकार को हो गए, 15 साल मध्य प्रदेश में आपकी सरकार को हो गए, 5 वर्ष राजस्थान में आपकी सरकार को हो गए, ये क्यों है?
कि उस 15 साल के कामकाज की जगह आप चुनाव राम मंदिर पर लड़ना चाहते हैं या आप चुनाव इतिहास पर लड़ना चाहते हैं कि अपना तो कोई इतिहास है नहीं तो दूसरे के इतिहास को जितना मर्जी बुरा भला कह लो। थैंक यू। Look, we've always believed and we continue to believe that we must keep the public discourse civilized. But the responsibility of keeping the public discourse civilized lies in addition to the opposition, principally on the ruling party, that is the Bharatiya Janata Party. Now, if you look at the spate of statements which have emanated out of the BJP leadership, from the Prime Minister downwards, personal, offensive, salacious statements against the former Congress President, the current Congress President. You know, I have a list of all those statements here. I don't even feel like repeating those statements. I mean, it affronts me, it assaults me to repeat those statements. But people who have made those statements, they've been rewarded with Raj Sabhas. I mean, recently you had a BJP spokesperson. And the kind of language that he used against the first Prime Minister of India, the second Prime Minister of India, the third Prime Minister of India. I mean, is that kosher? So therefore, if you have a problem with what others are saying, you are entitled to. But before that, please introspect, please reflect within. Look at the kind of statements which are daily coming out of your leaders and spokespersons, which are personally offensive. देखिए, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। नीरा राडिया की जो कथा कथित टेप्स थी उसमें बहुत से नाम उछले थे, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के नाम भी उछले थे, भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए कुछ पत्रकारों के नाम भी उछले थे और सार्वजनिक जीवन में कई लोग जो शामिल थे उनके नाम भी उछले थे और उसकी तहकीकात की गई थी। उच्चतम न्यायालय के निर्देशन में उस सारे मामले की तहकीकात की गई थी और उसमें कुछ भी नहीं पाया गया था, तो इसलिए घबराई हुई, बौखलाई हुई भारतीय जनता पार्टी, व्यापम से बचती घूम रही भारतीय जनता पार्टी, रफेल से बचती घूम रही भारतीय जनता पार्टी, जो खनन कांड हुआ है राजस्थान में उससे बचती घूम रही भारतीय जनता पार्टी, अब वो तिनके का सहारा लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आपके पास कोई प्रमाण है श्री कमलनाथ के खिलाफ तो आपको कौन रोकता है, जाइए अदालत में। तो जो पहले मैं मौसमी जी के सवाल के जवाब में कह रहा था कि अगर सरकार को अपने ऊपर भरोसा होता, शिवराज सिंह जी को अपने ऊपर भरोसा होता, रमन सिंह जी को अपने ऊपर भरोसा होता, वसुंधरा जी को अपने ऊपर भरोसा होता, तो लोगों को कहते कि 15 वर्ष हमने ये काम किया है, हमारे काम के ऊपर हमारा मूल्यांकन करो, 5 वर्ष हमने ये काम किया है, हमारे काम के ऊपर हमारा मूल्यांकन करो। देखो, दिस इलेक्शन इज नॉट अबाउट द कांग्रेस पार्टी, दिस इलेक्शन इज अबाउट द परफॉर्मेंस ऑफ द बीजेपी एंड
any attempt by the BJP to detract from that reality will be answered by the people on the day of the voting. देखिए कुछ मुद्दे दलगत सियासत से ऊपर उठते हैं. काफी वर्षों से, आज से नहीं, काफी वर्षों से जो सिख समुदाय है, और मैं खुद पंजाब से आता हूं, लोगों की ये मांग रही है कि उनको जो गुरुद्वारे विभाजन में बिछड़ गए थे उनके खुले दर्शन करने का मौका मिले. तो इसलिए ये एक जो भावना है वो आज की नहीं है, वो बहुत पुरानी है. और अगर करतारपुर साहब को लेकर, क्योंकि गुरु नानक साहब का, जिन्होंने सिख पंथ की, सिख धर्म की स्थापना की, उनका 550वां साला है, सालाना वो है, तो अगर उसके ऊपर करतारपुर साहब के बाकी गुरुद्वारों के दर्शन सिख संगत को मिलते हैं तो उसका सबको स्वागत करना चाहिए. ये दलगत सियासत से जुड़ा मुद्दा नहीं है. You've seen a spate of allegations in the CBI versus CBI play itself out. If allegations are the barometer, or if allegations are to be the yardstick, then why is it that very, very senior people occupying very senior positions still continue to be in service? Then government should have dismissed them using Article 311(2) of the Constitution of India. So let us not turn jurisprudence on its head. Indian jurisprudence holds a person to be innocent until proven guilty. And these allegations are now being adjudicated by the top court. So therefore, the truth or otherwise of those allegations would come out. But if you make allegations the holy grail of determining the guilt or innocence of a person, then I'm afraid we are running a very dangerous gauntlet. You can make any allegation against me tomorrow, I can make any allegation against you tomorrow. That's not the basis of the Indian legal system, and thankfully so. Thank you very much.